उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज हम आपको एक दफ़ा फिर ड्राइवर के टेक स्नैप तकनीक लेकर आए हुए हैं जो रिहेबिलिटेशन का काम है और इसकी कंप्लीट कर रही है। गर्मी काफ़ी बढ़ गई है। आहिस्ता आहिस्ता मौसम गर्म हो रहा है दिन ब दिन। मौसम थोड़ा सा क्या करें, जो है की हवा चल रही थी इस वजह से थोड़ा सा